जय श्री राम गाइस। तो गाइस यार आज मैं जा रहा हूँ आरएस की सर्विसिंग कराने। बाकी इस बार मैं यूज़ करूँगा मोटूल का इंजन ऑयल। इससे पहले मैंने कैस्ट्रॉल पावर एंड अल्टीमा यूज़ किया था। तो यार गाइस अभी हमारा फ़िल्टर निकल गया है इंजन ऑयल चेंज करने से पहले, और देखो कितना डिफरेंस है दोनों फ़िल्टर में। ये रहा हमारा मोटूल का 7100। तो ये पूरा 1.5 लीटर आता है, आरएस में पूरा 1.5 लीटर डलता है। बाकी इसका रिव्यू दूंगा बाद में। और अभी गाड़ी वॉश हो रही है। बाकी गाइस घर आके मेरे पे कुछ मोटूल के स्टिकर लाया था, मैं उनको इंस्टॉल कर रहा था गाड़ियों में। तो बड़े वाले स्टिकर्स तो मैं इसके सस्पेंशन में लगा रहा हूँ, फ्रंट सस्पेंशन में। बाकी के देखता हूँ कहाँ पे लगाने हैं, बाकी आप चेक करो।